हेलो फ्रेंड। हाँ, स्वागत है न्यू ब्लॉग में। आया दोस्त अपना मतलब स्कूटी से सर्विस करवाने के लिए। दोस्तों ज़्यादा मतलब दिक्कत हो रहा था चलाने में और प्रॉब्लम हो रहा था, इसके लिए दोस्तों आए सर्विस करवाने। और बने रहिए ब्लॉग में, दिखाते हैं कैसे सर्विस कर रहे हैं, कौन भैया हैं सर्विस कर रहे हैं। उनका नाम इरफान है। देखिए दोस्तों, यही उनका वो है ऊपर का शोरूम। गाड़ियाँ भी हैं उधर अंदर, उधर है आगे, मैं दिखा रहा हूँ। उनके घर पे काम भी हो रहा है। इन्हीं घर हुआ चाचा, इन्हीं का घर है। देखिए काम हो रहा है। देखिए इनके घर पे काम हो रहा है। बने रहिए लास्ट तक, फाइनली आ गए इधर। देखिए कितना गाड़ी लगा है। गाड़ी यही है भैया, इरफान भैया यही सर्विस कर रहे हैं। देखिए दोस्तों, खोल दिए उसको, सीट कवर चेंज करेंगे अभी। निकाल दिए सीट कवर, नया डाल रहे हैं। ये अच्छा वाला है। चली कितना दिन चली? चलने की गारंटी तो का प्लेट मार दियो तो फाटी जाए। बस बाकी खोलने वाला आते। देखिए दोस्तों कितना अच्छा है। देखिए दोस्तों क्या क्या कर रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि आप लोग कमेंट में बताइए क्या क्या कुछ है, क्या है क्या नहीं है। ले वैसे तो मतलब यही करते हैं, सर्विस अच्छा करते हैं। लो हमारे समझ से बाहर है। देखिए बने रहिए दोस्तों लास्ट तक ब्लॉग में। चले गए उधर अभी। देखिए मेन मेन कारीगर यही हैं, कभी इधर जा रहे हैं कभी उधर जा रहे हैं। हमारा गाड़ी लेके फंस गया है। दोस्तों जो हमारे रुद्रपुर देवरिया के हैं, इधर पचड़ी जड़ी की के हैं, जो भी हैं यहाँ पे आइए, बाइक सर्विस करवाइए दोस्तों, बहुत अच्छा सर्विस करते हैं। ठीक है, और उनका नाम है शक्ति होंडा, बाईपास रोड देवरिया। एक बार ज़रूर आइए, लोकेशन है। देखिए दोस्तों अभी कर रहे हैं, पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं भैया, अच्छा से करेंगे। देखिए और भी भैया लोग हैं सर्विस करने वाले, ये भी हैं, ये भी गाड़ी सर्विस कर रहे हैं। एक इधर भैया हैं भी कर रहे हैं। देखिए देखिए फ्रेंड, पीछे का पहिया खोल दिए भैया। क्या करेंगे इसमें, कुछ करेंगे। देखिए दिखाते हैं पास में, और भी कुछ खोले हैं। बने रहिए लास्ट तक, देखते रहिए, बहुत मज़ा आएगा देखने में। देखिए फ्रेंड क्या कुछ घिस रहे हैं। देखिए दोस्तों फिर आगे में आके कर रहे हैं कुछ, उनको बोले ब्रेक व्रेक सही से करिएगा, भी कर रहे हैं अच्छे से। देखिए दोस्तों फाइनली आगे का चक्का खोल दिए हैं।
बीच में कुछ ग्रीस व्रीस डालेंगे वो। देखें दोस्तों, ग्रीस डाल रहे हैं उसमें। बहुत अच्छा सर्विस करेंगे लोग। बने रहिए दोस्तों लास्ट तक वीडियो में। दोस्तों हो गया पूरा, अभी जा रहे हैं ड्राइविंग जो चेक करने के लिए, टेस्ट कैसा चल रहा है कैसा नहीं। देखिए दोस्तों हो गया पूरा रेडी। ये भैया आ गए लेके, अभी हैंड ओवर करेंगे। यार एक बार और टेस्ट करेंगे। जाइए जाइए।